यहाँ पर मैंने 2 अपने सीरीज़ का काम प्रदर्शित किया है, जिसमें पहली जो सीरीज़ है वो कैनवस पर ऑयल से काम किया गया है, जिसमें मैंने नारी को लेकर काम किया है। नारी के जीवन के विभिन्न स्तर चलते हैं, उनकी मानसिक अवस्था जो चलती है जीवन के चक्र में, किस किस तरीके से वो उन वेदनाओं को और प्रसन्नताओं को अपने में ग्रहण करती है, और फिर उसके साथ ही उन्हीं अवस्थाओं में वो अपने आप को और अपने पूरे परिवार को लेकर आगे उनको बढ़ने के लिए एक प्रोत्साहन देती है, और स्वयं भी अपनी इच्छाओं को पूरा करती है, आनंदित होती है, जीवन को आनंद से भर देती है। तो मेरे ये जितने भी चित्र हैं यहाँ पर, ये सब जीवन की, नारी के जीवन की यात्रा से संबंधित हैं। जिस तरीके से आप यहाँ पर ये चित्र देख रहे हैं, इसमें मैंने ये दिखाया है कि एक नारी है जो अपने पास्ट को याद कर रही है, उसका प्रतिबिंब इसमें दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको ये 2 रूप यहाँ पर दिखाई देते हैं, और वहाँ मैंने रोशनी दिखाई हुई है। ये लाल रंग जो है उल्लास का प्रतीक है, तो उत्साह इसका जो नारी का है वो यहाँ पर प्रदर्शित हो रहा है। इवन दो इतने उत्साह में भी एक नारी जो होती है वो हर तरीके से बैलेंस बना के चलती है, तो ब्लू कलर जो है वो उसकी कूल एंड काम पर्सनैलिटी को प्रदर्शित करता है। तो इन सब का मिला जुला जो स्वरूप है वो मैंने इसमें बनाया है। इसके साथ ही साथ मेरे चित्रों की एक और विशेषता है कि मैं अपने पात्रों को प्रकृति के साथ जोड़ कर रखती हूँ, क्योंकि प्रकृति के बिना जीवन नहीं है। तो जिस तरीके से प्रकृति जो है, नेचर में पेड़ पौधे जो भी होते हैं वो धरती को मिट्टी के साथ अपने आप को उनसे बांध के रखते हैं, उसी तरीके से हमारा जीवन जो है वो ये नारी जो है उसी जड़ के समान बांध कर चलती है।